अपना घर बनाने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई। तफसीलात के मुताबिक इंटरनेशनल मार्केट में सरिये की कीमत फी टन 130 अमरीकी डॉलर तक गिर गई है। बैनुल-अक़वामी मार्केट के ज़ेरे असर मुकामी स्टील और लोहे की मार्केट में लोहे की कीमत में भी कमी कर दी गई है। इंटरनेशनल मार्केट में सरिये की कीमतों में कमी की वजह से मुकामी मार्केट में भी सरिये और लोहे की कीमतों में 15,000 रुपये फी टन कमी हो गई। इस हवाले से ताजिरों का कहना है कि जीपी और सीआरसी की कीमतों में तकरीबन 30,000 रुपये फी टन कमी वाक़ई हुई है, जिसकी वजह से महंगा लोहा खरीदने वाले ताजिर लोहे की कीमतों में अचानक कमी की वजह से परेशान हैं।